उस्की वाटरफॉल जहाँ ओडिशार सिमिलपाल अभयारण्य अवस्थित। जो माने सिमिलपाल बुलिबाकू आसंती से माने सिमिलपाल भितर थिबा तीन चारोटी वाटरफॉल को केबे भी बुलिबाकू भूली न थांते। से वाटरफॉल मानक मध्यरु उस्की अन्यतम। सुंदर सबुज भागरा जंगल पहाड़ भितरे खूब सुंदर उस्की वाटरफॉल। किछि दूररू गाड़ी रखी चली चली उस्की फॉल को आसवाक होता है। दूररू गछलता गहली भितरे उस्की फॉल दृश्य खूब सुंदर और मनोरम अटे। जेते जेते उस्की फॉल पाखे पाखे आसे सेते सेते पानीर शब्द मन को रोमांचित करुଥାଏ। घंच जंगल मध्यरे पक्षी मानकर शब्द रे उस्की फॉल दृश्य खूब सुंदर लगे। जो माने भी सिमिलपाल बुली आसंती से माने उस्की फॉल को निश्चिंत देखि जाते। किछि समय जंगल रे बिताइबा कुळु कुळु नादरे हजिजिबा खूब नियारा। जदि केबे भी आपण सहर तो खूब दूर रे प्रकृतिर कूल समय बिताइबा चाहती तेबे सिमिलपाल भितर थिबा उस्की वाटरफॉल आड़े बुली आसंतु। यह आपन को खूब आनंद देव।